गाड़ी हमारी हिल रही है ना पीछे से, देखो पीछे। हाँ। ये आपके जो टायर पिछले खराब है उसकी वजह से है, और टायर आगे वाले भी खराब है। जब क्यों कि हमारा स्टीयरिंग जो है ना, देखो स्टीयरिंग भी हल्का सा झटका लेता है। और जो ये साउंड बन रही है, घूं की साउंड आ रही है, ये भी टायर की आवाज़ है। ये भी टायर की? टायर फूल भी गए हैं, घिस भी गए हैं, ऊंचा नीचा घिस रहा है। ओनली ऑन टायर की दिक्कत है। तो देखो गाड़ी में डल गए अब चारों टायर नए अपोलो 4G लाइफ। अब इसकी देखेंगे परफॉर्मेंस क्या है, गाड़ी में मज़ा ही आ जाएगा चलाने में। चला के देखते हैं गाड़ी को। वो आपकी गाड़ी में डल गए चारों टायर, नज़र आया कुछ फ़र्क चलाने में? फर्क है। हाँ फ़र्क क्या, बिल्कुल एकदम स्मूथनेस ही बदल गई होगी गाड़ी की। अब चारों टायर डल गए, अलाइनमेंट बैलेंसिंग टाइम से होता रहेगा, तो ये अपना अच्छा लाइफ देंगे टायर। फर्स्ट क्लास होगी गाड़ी एकदम टन।